हेलो दोस्तों, मैं आपको एक गैजेट दिखाना चाहता हूँ जो मैग्नेटिक सेक्शन अल्ट्रा पोर्टेबल एलईडी स्पीकर है, जो आपको मैग्नेट जो है आपको फ़ोन को कनेक्ट करता है और उसको स्टैंड भी कर सकते हैं। ये 5 वोल्ट का आपको आउटपुट मिलता है। 4 आवर्स आप प्ले टाइम कर सकते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर सी टाइप का आपको चार्जिंग भी मिलता है यहाँ पे। बहुत अच्छा ये गैजेट दिया गया है यहाँ पे। इसका जो प्राइसिंग जो जाता है एक्चुअली ये देखा जाएगा तो 1800 का है। 1800 का है यहाँ पे पर ईयर पे। और आप लॉट में करते हैं, आप में बल्क में करते हैं आपको ऑर्डर, तो इसमें बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलेगा यहाँ पे। सो स्क्रीन पर जो नंबर दिए उस पर व्हाट्सअप करिए, कॉल करिए। एंड जो डिलीवरी चार्जेस है उसका एक्स्ट्रा लगेगा चार्जेस यहाँ पे। तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट गैजेट के साथ। थैंक यू, जय हिंद दोस्तों।